सो भैया वी हैव डायग्राम ऑफ कंजप्शन फंक्शन, ठीक है, ये सारी चीज़ें उन्होंने इस तरीके से डायग्रामेटिक वे में प्रेजेंट करके हमें बताई है कंजप्शन, ठीक है, यहाँ पे इनकम है, किस तरीके से इनकम है, हमारा इनकम के इंक्रीज डिक्रीज होने से कंजप्शन में कैसा वेरिएशन आता है, आप ये सारी चीज़ें यहाँ पे देख सकते हैं। सारे के सारे सी स्टार्ट फ्रॉम अ पॉइंट एट ए ऑन अ वर्टिकल एक्सिस, ठीक है, यहाँ पे ए एंड सी, इन्होंने पूरा ए प्लस बी वाई इस तरीके से समझा कर रखा है, बी इक्वल्स टू एम पी सी, ठीक है, इस तरीके से इनकम में चेंज आ रही है तो उसमें कंजप्शन लेवल में भी चेंज देखने मिल रहा है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे इन्होंने एक्सप्लेन की है, ठीक है। 26.2, आप ये सारी चीज़ें इसमें पढ़ के इसे अंडरस्टैंड कर सकते हैं, इनकम और किस तरीके से कंजप्शन पावर में चेंजेस होता है, ठीक है। 17, ये जो इनकम है 2500 जो इनकम थी, किस तरीके से कंजप्शन पावर उनका 1750, मतलब ये नॉर्मल सा रेशियो बताया कि इतना कंजप्शन टोटल उसका इतना आता था, फिर उसके बाद जैसे 3000 हुई तो अब इसे कंजप्शन बढ़ता है 2000 तक का होता है, ठीक है, ये जो इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, ये सारी चीजें इन्होंने यहाँ पे समझा के दी है, आप ये सब चीजों को कंपेयर करके ये चीज देख सकते हैं। लेट्स कम ऑन द टॉपिक ब्रेक इवन पॉइंट। We saw that when income y is equal to 0, c is equal to a, मतलब positive value. When income increases above 0, then c will also increase at the rate of MPC, consumption. Consumption increase होगा, ठीक है? जैसे income increase होगी, वैसे consumption increase होता है, जैसा मैंने last देखा, ठीक है? ये सारी चीजें आप इसको compare करकर यहाँ पे देख सकते हैं. Initially, let's see. Initially, C may be more than Y due to the presence of fixed value. Fixed value की वजह से C may be Y से बड़ा हो, but when Y starts increasing, C will also increase at a lower rate. C तब भी increase होगा lower rate पे. Lower rate than of Y. As per psychological law of consumption, so a time will come when C will fall below y after getting equal to it. The point where income and consumption are equal is called break-even point in the economy. कहाँ पे? The point where income and consumption, income और consumption दोनों क्या होता है? Equal होता है. ऐसे situation को break-even point कहा जाता है in the economics, economy में, ठीक है? Take the earlier equation again, C is equals to 500 plus 0.5 into Y, where A is equals to 500 and PC is equals to 0.5. Now put different values of Y starting from 0 and determine the values of C accordingly. You can easily find the point where C is equals to Y. यहाँ पे हमने Y और C बताया है, ठीक है? वो 0 and 500 होना था, जहाँ पे C is greater than Y है, फिर नीचे 500 and 750. अब यहाँ पे क्या हो रहा है? C is greater than y once again, ठीक है, यहाँ पे C is greater than y, फिर वहाँ पे C equals to y, यहाँ पे break even point हो रहा है, जैसे हमें देखने मिल रहा है, फिर 1500 and 1250, जहाँ पे C is less than y, और उसके नीचे वापस है C is less than y, but here is a situation कि जहाँ पे consumption level और उनका income दोनों same हो रहा है, तो वो उस situation को बोलते हैं break even point. As shown in the table, using the equation, we find that when y is equals to 0, c is equals to 500. Where y takes the value 500, c becomes the low. C also becomes 1000. This is the break-even point. After that, when y further increases beyond the 1000, c increases but remains below y. C increase hota hai, but y se kam rehta hai. Theek hai. Let's see. After that, when y further increases beyond 1000, c increases but remains below y as shown in the table at y is equals to 15. ठीक है, y is equals to 1500 जो है, ठीक है, y is equals to 1500 यहाँ पे, and c is equals to 1250, this one, and so on. Let's move. Determinants of propensity to consume. It is commonly asked that what are the factors that influence consumption behavior in the economy besides income? कौन से कौन से factors हैं which influence consumption, consumption को affect करते हैं behavior in the economics besides income? In other words, what are the determinants of propensity to consume other than the income? Let us identify some important factors. Rate of interest है, wealth है, distribution of income है, and consumer credit है.
ठीक है, इतने ये चार अलग अलग पॉइंट्स, लेट्स सी इन डिटेल। रेट ऑफ इंटरेस्ट, कॉमर्शियल बैंक्स ऑफर अ सर्टेन रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन द डिपॉजिट हेल्ड बाय पब्लिक एंड चार्जेस रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑन द लोन्स गिवन टू द पब्लिक। When people do not want to purchase goods and services, they keep their money in the bank to earn rate of interest. ठीक है? This is important. Certain rate of interest on the deposit held by the public and charges rate of interest on the loans given to public. अब लोग जो होते हैं क्या करते हैं, जैसे जनरली पब्लिक, जब उनको ऐसा लगता है कि इट्स मोर देन इनफ, ठीक है, ऐसी जब सिचुएशन आती है कि जब उनके पास बहुत ज़्यादा पैसे होते हैं, ठीक है, तो वो क्या करते हैं कि अब ज़रूरत से ज़्यादा पैसे आ रहे हैं तो उनको विदाउट वेस्टिंग, मतलब अगर उसको वेस्ट ना कर रहा हो, बिना फालतू की चीज़ें खरीद कर उस पैसे को वेस्ट ना कर रहा हो, तो वॉट दे यूज टू डू, दे पुट दैट इनकम, दैट मनी इन टू द बैंक टू अर्न द रेट ऑफ इंटरेस्ट। उसके ऊपर कुछ ना कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता रहता है। बट वेन दे वॉन्ट टू बाई गुड्स एंड सर्विसेज, दे विथड्रॉ मनी फ्रॉम द बैंक एंड लूज इंटरेस्ट इन द प्रोसेस। जब उनको फिर वापस से चीज़ें परचेस करनी होती है, गुड्स एंड सर्विसेज को परचेस बाय करना पड़ता है, तो करना होता है, तब वो क्या करते हैं, ड्रॉ मनी, मनी निकाल लेते हैं फ्रॉम द बैंक एंड लूज द इंटरेस्ट इन द प्रोसेस। और क्या करते हैं, तब वो पैसों को निकाल लेते हैं, ठीक है, और क्या करते हैं, इंटरेस्ट उनको नहीं मिलता है, लॉस कर देते हैं। इन दिस वे रेट ऑफ इंटरेस्ट प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन इन्फ्लुएंसिंग अ पर्सन डिसीजन टू कंज्यूम नाउ और इन फ्यूचर। तो इसकी वजह से कैसे होता है, लोगों का ये क्या है, इन्फ्लुएंस करता है, इम्पॉर्टेंट रोल, इन्फ्लुएंस द पर्सन डिसीजन, पर्सन के डिसीजन को इन्फ्लुएंस करता है टू कंज्यूम करना, मतलब कोई चीज़ खरीदना और उसको कंज्यूम करना, नाउ और इन फ्यूचर, अभी या फिर इन फ्यूचर में, ठीक है। इट शुड ऑल्सो बी नोटेड हियर दैट अकॉर्डिंग टू केनेस, रेट ऑफ इंटरेस्ट मे नॉट बी एन इम्पॉर्टेंट फैक्टर इन इन्फ्लुएंसिंग कंजप्शन। ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर नहीं हो सकता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, इम्पॉर्टेंट फैक्टर फॉर इन्फ्लुएंसिंग कंजप्शन डिसीजन, कंजप्शन के डिसीजन को इन्फ्लुएंस करने के लिए ये इतना इनफ नहीं है, इन शॉर्ट रन टाइम पीरियड, शॉर्ट रन टाइम पीरियड के लिए है, ठीक है। Urgent and immediate consumption needs have to be satisfied without considering the rate of interest factor. This happens because consumption is directly related to the satisfaction of wants at present, which is more important than earning rate of interest in future by defining consumption today. ठीक है, अगर अभी जरूरत है पैसे की और अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, अभी उसको, अभी से उसको FDs कर दिया कि उसमें अभी कुछ ना कुछ rate of interest मिले, so ये चीज बेटर, सही नहीं है, राइट, कि अभी हमें कोई चीज की जरूरत है, राइट, वी आर सफरिंग फॉर दैट थिंग, फॉर दैट गुड्स एंड फॉर दैट सर्विसेज, बट वी आर नॉट परचेसिंग इट राइट नाउ। हम लोग क्या कर रहे हैं, उसे बैंक में सेव करके रख दिया जस्ट कि उस पे से हमें कुछ ना कुछ इंटरेस्ट मिले, बट दिस इज नॉट अ प्रॉपर वे, ठीक है। दिस हैपेंस बिकॉज कंजप्शन इज डायरेक्टली रिलेटेड टू द सेटिस्फेक्शन ऑफ वांट्स। कंजप्शन किससे रिलेटेड है, सेटिस्फेक्शन ऑफ वांट्स, प्रेजेंट विच इज मोर इम्पॉर्टेंट, अभी जो जरूरत है वो ज्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, देन अर्निंग अ रेट ऑफ इंटरेस्ट इन फ्यूचर, कि वो इसमें फ्यूचर में हम लोग रेट ऑफ इंटरेस्ट ले, ठीक है, उससे बेटर है कि अभी के हम लोग नीड्स पूरी करें, डिफरिंग कंजप्शन टुडे। फॉर इन्वेस्टर्स एंड प्रोड्यूसर्स हाउएवर रेट ऑफ इंटरेस्ट प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द डिसीजन मेकिंग। डिसीजन मेकिंग में किसको, प्रोड्यूसर्स को एंड इन्वेस्टर्स को, दोनों को डिसीजन मेकिंग में ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल इन डिसीजन मेकिंग, डिसीजन बनाने के लिए रिगार्डिंग इसके कैपिटल इन्वेस्टमेंट के। टू मेक इन्वेस्टमेंट प्रोड्यूसर्स नीड लोन फ्रॉम बैंक। अब प्रोड्यूसर्स को क्या करना पड़ता है, इन्वेस्टमेंट करने के लिए लोन लेनी पड़ती है फ्रॉम द बैंक्स इन द रेट ऑफ इंटरेस्ट इन हाई, द कॉस्ट ऑफ बोरोइंग विल बी दिस हाई, दिस मे डिस्करेज देम to invest as per the desire or need, उनके desire और need के हिसाब से उनको invest करने discourage कर सकता है, ठीक है। On the other hand, if the rate of interest is low, producers may be encouraged to invest more. जब rate of interest क्या हो, low हो, तो वो लेने के लिए और borrow करने के लिए invest करने के लिए क्या होंगे, encouraged होंगे। अब देखते हैं wealth. Propensity to consume is influenced by a person's holding wealth. People
who have wealth in the form of gold, jewelry, ownership of land and building, shares and bonds, etc., enjoy a higher level of income generated from the wealth. Accordingly, their consumption level will be high. अब जिसकी वेल्थ अच्छी है, ठीक है, वेल्थ इन द सेंस किस तरीके से, जिसके पास बहुत ज्यादा गोल्ड है, ज्वेलरी है, ओनरशिप ऑफ लैंड है, बिल्डिंग्स है, किसी फर्म के शेयर्स एंड बॉन्ड्स भी अगर उनके पास है, तो क्या करेंगे, उनकी इनकम क्या होगी, हमेशा हाई होगी, हायर लेवल की इनकम होगी. उसकी वजह से क्या होगा, अकॉर्डिंग द कंजप्शन लेवल विल बी हाई, तो उनका क्या होगा, कंजप्शन लेवल भी हाई होगा, क्योंकि उनकी इनकम हाई है, तो एज कंपेयर टू कंजप्शन लेवल भी उनका हाई ही होता है. Let's see distribution of income. Propensity to consume is affected by the distribution of income. Distribution of income से propensity affect होता है in the economy. You know that the national income is distributed in the form of wages, rent, interest and a profit. और जो national income है वो इस तरीके से distribute होती है economy में, wages देने के लिए, rent, interest and profits के लिए, ठीक है. It is often observed and experienced that wage earners are exploited by the people who own property. ठीक है, ये बहुत observe किया जाए, experience देखना मिला है कि wage earners जो होते हैं, जो salary और wages पे रहते हैं, exploited by the people who own property, जो property खुद, जो businessman, जो business इनका होता है, earn rent, interest जो लेते हैं ये लोग, और profit जो earn करते हैं वो लोग. People who own property, जो खुद property को खरीद लेते हैं, बिजनेस को खरीदते हैं, और रेंट, इंटरेस्ट एंड प्रॉफिट. एज अ रिजल्ट देयर एग्जिस्ट इनइक्वालिटी इन द इनकम डिस्ट्रीब्यूटेड लीडिंग टू डिवीजन ऑफ सोसाइटी इनटू द पुअर एंड रिच. अब इसके वजह से क्या हो रहा है कि जो लोग गरीब हैं वो गरीब की गरीबी होते जा रहे हैं, और जो अमीर है वो गरीब है वो गरीब की गरीबी रह रहे हैं, और जो अमीर है वो अमीर से अमीर बनते ही जा रहे हैं, क्योंकि वो प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो रहा है. राइट, तो बॉस होगा तो उसके सैलरी में से पैसे कट कर लेगा, इस तरीके से वो अपनी इनकम तो बढ़ा रहा है बट वो सामने वाले की इनकम जो है उसको भी घटा रहा है. ठीक है, सो इसके वजह से क्या होता है, लीडिंग टू डिवीजन ऑफ सोसाइटी, इससे सोसाइटी में डिवीजन हो गए हैं, पुअर लोग हो गए, अमीर लोग हो गए, ऐसा. इट इज ऑब्वियस दैट रिच पीपल कंज्यूम मोर देन द पुअर पीपल, पुअर पीपल अकॉर्डिंग टू द इकोनॉमिक्स प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम विल बी अफेक्टेड. इसकी वजह से क्या हो रहा है, प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम अफेक्ट हो रहा है इकोनॉमी का. ठीक है, क्योंकि क्या होता है कि अमीर लोग जो है, रिच पीपल है, उनकी कंजप्शन पावर ज्यादा होता है, वो ज्यादा कंज्यूम करते हैं एज कंपेयर टू पुअर पीपल. कंज्यूमर क्रेडिट देखते हैं. फाइनली अवेलेबिलिटी ऑफ कंज्यूमर क्रेडिट इन्फ्लुएंसेस कंजप्शन बिहेवियर टू द लार्ज एक्सटेंट इन द इकोनॉमी. देयर आर मेनी ड्यूरेबल गुड्स व्हिच कंज्यूमर्स वांट टू बाय but due to the lack of credit facility they are not able to buy them as they are costly items. kyunki wo bahut zyada costly hote hain to wo prefer nahi karte hain, but due to the lack of credit facility unke paas achhi nahi hoti hai, so they are not able to buy them as they are costly items, kyunki wo costly items hote hain. items such as kaun se, to ke durable goods. Items such as car, scooter, TV, refrigerator, washing machine, etc. अब ये चीजें क्यों को जरूरत तो है, but because कि ये costly होती है, तो ये सब लोग purchase नहीं कर पाते हैं. Are costly durable goods. ये durable goods हैं, पर costly हैं. And also necessary for the satisfaction of wants. अब wants की satisfaction के लिए ये बहुत ज़्यादा necessary भी है. Working people in the urban area have got higher demand of this goods. जो वर्किंग पीपल जो होते हैं, जो जॉब करते हैं इन अर्बन एरियाज, तो उनको ये सारी चीजों की हाई डिमांड होती है फॉर दिस गुड्स विद इजी क्रेडिट फैसिलिटी प्रोवाइडेड बाय द बैंक. नाउ पीपल आर बाइंग दिस आइटम्स इन द लार्ज क्वांटिटीज बाय पेइंग इजी इंस्टॉलमेंट्स टू द बैंक. ठीक है, ये स्पेलिंग थोड़ा मिस्टेक हो सकता है. ठीक है, क्या होता है कि अब क्योंकि ये बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव होती है, एक साथ में 50,000-80,000 निकालना पॉसिबल नहीं होता है. तो ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल बाइक का ऑप्शन लेते हैं, या कार, टू व्हीलर कोई भी हो, तो अगर एक जगह से दूसरी जगह जाना है तो हमें बाइक की बहुत ज्यादा जरूरत तो है, बट एक साथ में 70-80,000 निकालना इट्स नॉट इजी फॉर अ मिडिल क्लास फैमिली. सो वो क्या करते हैं कि बैंक के पास से लोन्स वगैरह, मतलब क्रेडिट फैसिलिटी ले लेते हैं, जिसकी वजह से वो इंस्टॉलमेंट वाइज उसको पेमेंट करते हैं. राइट, डाउन पेमेंट पे कर दिया 10,000,
10,000 वो एवरेज एवरी मंथ, अब 8,000 या 10,000 के उसका इंस्टॉलमेंट लग जाएगा, तो वो 8 मंथ्स में वो क्लियर हो सकता है। एक साथ में 80,000 देना वो पॉसिबल नहीं होता है, बट 10-10 करके 80 क्लियर करना वो इजी रहता है। सो ये क्रेडिट फैसिलिटी जो है कंज्यूमर को वो थोड़ा हेल्पफुल रहती है। सेविंग फंक्शन बोथ कंजप्शन एंड सेविंग फ्रॉम टू पार्ट्स ऑफ अ पर्सन डिस्पोजेबल इनकम, ठीक है, कंजप्शन एंड सेविंग फॉर्म्स टू पार्ट्स ऑफ पर्सन डिस्पोजेबल इनकम। द वे कंजप्शन डिपेंड्स ऑन द लेवल ऑफ डिस्पोजेबल इनकम, सेविंग ऑल्सो डिपेंड्स ऑन द सेम, सेविंग भी इसके ऊपर डिपेंड है। लेट्स सी, सेविंग फंक्शन गिव्स द रिलेशनशिप बिटवीन सेविंग एंड इनकम ऑफ द इकोनॉमी। इन द इकोनॉमी सेविंग कैन बी डिफाइंड एज अ पार्ट ऑफ इनकम, सेविंग हम लोग पार्ट ऑफ इनकम को बोल सकते हैं, और डिस्पोजेबल इनकम विच इज नॉट कंज्यूम। दिस फॉलोज फ्रॉम द साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजप्शन स्टार्टेड अर्लियर। लेट अस डिनोट सेविंग एज एस, सेविंग को हमने एस की तरह डिनोट किया। इन ऑर्डर टू कैलकुलेट सेविंग यूज एग्जाम्पल 7 गिवन अर्लियर इन दिस लेसन। 7th जो एग्जाम्पल है उसे हम देख सकते हैं। C is equals to 500 plus 0.5 y, taking y is equals to 2500 we calculate that C is equals to 1750 जो हमने example 7 में देखा था, you can check it in your books also। From this example we can calculate saving by deducting consumption from the income। क्या करना है, deduct करना है किसको, consumption किसमें से, income में से, that is S is equals to saving is equals to y minus C। Let's see propensity to save. Saving behavior of people can be studied by calculating propensity to save. Saving behavior जान सकते हैं, दो तरीके हैं, APS average propensity to save and second is marginal propensity to save. Let's see APS. APS is defined as a ratio of saving and income at any point of time symbolically. APS is equals to S upon Y. APS gives the idea about the proportion of income devoted, proportion of income devoted towards saving NPS. Let's see what is NPS. It's defined as a ratio of change in the saving and change in the income over a period of time. NPS is the rate of change in the saving, vice versa, income, ठीक है, यह same rate of change in the saving, vice versa, income, similarly. NPS is equals to triangle S upon triangle Y, where triangle S is equals to क्या, current period of saving minus period last period of saving. Triangle Y क्या होता है, current period minus last period of income, current income minus last period income. NPS is always less than 1. NPS क्या होता है, always less than 1 होता है। Example देखते हैं, if income change from 1000 to 1500 and saving change from 200 to 250, the calculation APS and the calculate the APS and NPS, and see A, NPS is equals to triangle S upon triangle Y, तो 250 minus 200 करेंगे, हम लोग 200 करते थे सेविंग, अब 250 करने लगे हैं, तो 250 माइनस 200, और यहाँ पे पहले हमारी सैलरी हुआ करती थी 1000, और हम लोग की सैलरी बढ़ी 1500, तो 1500 माइनस 1000 करेंगे तो 500, और ऊपर 50 अपॉन 500 उसका देखते हैं हम लोग। 5 अपॉन 50 इज इक्वल्स टू 1 अपॉन 10, ठीक है, तो 0.1 इसका आंसर आता है। वी कैन कैलकुलेट एपीएस फॉर द बोथ टाइम पीरियड, एस इज इक्वल्स टू 200 एंड वाई इज इक्वल्स टू 1000, तो क्या करेंगे, S upon Y is equals to 200 upon 1000 is equals to 0.25, ये second time period का है। Let's see, APS is equals to S upon Y is equals to 250 upon 1500, 1 upon 6 is equals to 0.16, यहाँ पे S और Y दोनों की वैल्यू हमें दे दी गई है, S and Y, ठीक है, पूरा इक्वेशन उन्होंने सामने रखा है। रिलेशनशिप बिटवीन प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम एंड सेव, एपीसी एंड एपीएस आर रिलेटेड फॉलोइंग मैनर, सम ऑफ द एपीसी एंड एपीसी इज यूनिटी, एपीसी प्लस एपीएस, यहां पे एपीसी है और यहां पे एपीएस है, यहां पे भी वैसे होना चाहिए इक्वल्स टू 1, ठीक है, एपीसी इज इक्वल्स टू 1 माइनस एपीएस
NAPS is equals to 1 minus APC, दोनों का एक्सचेंज करके लिखा है. APC is equals to C upon Y होता है और APS क्या होता है? S upon Y. APC plus APS तो इसका क्या होगा? Is equals to C upon Y plus SY. इसी तरीके से आप ये पूरा देख सकते हैं, plus S upon Y. ठीक है, यहाँ पे प्रूव कर दिया है C plus Y. This is not that much important, but there will be. ये चीजों को आप देख लीजिएगा आराम से. Then let's come derive the equation for the saving. यहाँ पे भी equation दिया है, C is equals to A plus BY. यहाँ पे who said the saving is calculated by deducting consumption from the income. Saving कैसे करेंगे? तो के saving is calculated by deducting saving कसमें से consumption from the income Y minus C. इस तरीके से यहाँ पे substitute value दी है, C इन इक्वेशन डाल कर दी है. ये पूरा इक्वेशन आप देख सकते हैं, इन सभी के एग्जांपल्स दिए हैं, आप उसे सॉल्व कर सकते हैं. यू विल गेट एन आइडिया अबाउट दिस सीन. फिर इसमें ग्रेविटिक वे से यहाँ पे भी इन्होंने समझा कर रखा है, सेविंग है, इनकम है. ठीक है, ये यहाँ पे सारी चीजें लिखी हुई है, आप इसको देख सकते हैं. 26.3 माइनस ए एस इज अ सेविंग फंक्शन विच स्टार्ट्स फ्रॉम ए. ए से स्टार्ट हो रहा है बिलो ओरिजिन एंड स्लो upward at a right equal to 1 minus b or MPS. The distance of 0 to minus a is amount of fixed consumption. 0 to a का fixed consumption का है और this saving when income is 0. Income जब 0 होती है. Consumption, saving and income. Now we can see how consumption saving are determined for the different values of income. We can also see the values of saving of a break-even point. For this, go to table number 1 and add the saving column. Table 1 was constructed on the basis of consumption function equation. C is equals to 500 plus 0.51. आप आपके बुक में देख सकते हैं ये table 1 जो था. ठीक है, उसमें चीजों को mention किया हुआ है, आपके बुक में available है वो. Now add saving function as S is equals to minus 500 plus 0.51. ठीक है, फिर construct table 2 showing the values. Table 2 की तरह यहाँ पे 26.2 का consumption saving और income दे रखा है. ठीक है, Y, C and S time दिया है और rewards भी दिए हुए हैं. आप इसे compare करके इसके साथ देख सकते हैं. Everything is written over here. Let's take 26.5 investment. Investment is a basic economic activity in the economy. This activity is carried out by the firms or producers in the economy. कौन कौन करता है ये activity को? Firm और producer हम लोग बोल सकते हैं in the economy. Investment is defined as addition to the existing capital stock. जो existing capital stock है उसमें increase करना. Capital stock include fixed assets such as land, building, machinery, equipment, etc. are the change in the stock. ये सबको क्या बोलेंगे? कैपिटल स्टॉक. जिसमें क्या क्या चीजें आती है? लैंड आता है, बिल्डिंग आता है, फर्म मशीनरी उसके अंदर के इक्विपमेंट सारे आ जाते हैं. इन सबको हम लोग बोलेंगे कैपिटल स्टॉक. इन्वेस्टमेंट बाय फर्म्स कैन बी एक्सप्रेस इन टू वेज. एक तो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट होता है और एक नेट इन्वेस्टमेंट होता है. दो तरीके के इन्वेस्टमेंट होते हैं. लेट्स सी ग्रॉस इन्वेस्टमेंट is defined as the sum of the net investment and depreciation. Gross investment is equals to net investment plus depreciation. Net investment or depreciation क्या? जो भी चीजें हमारे पास हैं, हम लोग उसको use कर रहे हैं, तो हम लोग next हम जब उसको बेचने जाएंगे, तो उसकी price तो कम मिलेगी. जो every year उसमें से depreciate हो रहा है, उसको plus करना. It should be mentioned that in order to produce goods and services in the economy for the purpose of consumption, producers or the firm needs to invest in a machinery. ठीक है, consumption purpose के लिए जो भी हम लोग goods and services मंगा रहे हैं, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? Invest करना पड़ेगा machineries पे. ठीक है, equipments पे, land पे, building पे, ये सब जगह पे investment करना पड़ता है. Stock of raw material, finished goods also due to the normal wear and tear. These items lose their value over a time period. ये सारी items क्या है? कुछ ना कुछ time period के बाद इनकी values जो है वो कम हो जाती है. Hence, a producer must spend on depreciation charges against wear and tear of a machinery. The difference between gross and net investment is called
डेप्रिसिएशन, अब इन दोनों के बीच का डिफरेंस जो है ग्रॉस और इन्वेस्टमेंट का, नेट इन्वेस्टमेंट का, उसे हम लोग डेप्रिसिएशन बोल सकते हैं. वी कैन राइट ग्रॉस इन्वेस्टमेंट माइनस नेट इन्वेस्टमेंट इज इक्वल टू डेप्रिसिएशन. लेट्स सी द नेचर ऑफ इन्वेस्टमेंट इन अ माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स. इन्वेस्टमेंट कैन बी कैटेगराइज्ड एज एन ऑटोनॉमियस एंड इंड्यूस्ड. ऑटोनॉमियस इन्वेस्टमेंट इज अ पार्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट व्हिच इज फिक्स्ड एंड मोस्ट नीडेड. ये फिक्स होता है एंड मोस्ट नीडेड टू कैरी आउट अ प्रोडक्शन एक्टिविटी. प्रोडक्शन एक्टिविटी को कंटिन्यू करने के लिए ये ऑटोनॉमियस इन्वेस्टमेंट इंपॉर्टेंट होता है. इट इज इंडिपेंडेंट ऑन द लेवल ऑफ इनकम और द वैल्यू ऑफ आउटपुट जनरेटेड इन द प्रोडक्शन प्रोसेस. एक्सपेंडिचर ऑफ लैंड, बिल्डिंग और मशीनरीज नीडेड फॉर द प्रोडक्शन कैन बी ट्रीटेड एज कॉन्स्टेंट और फिक्स्ड एज दे आर रिक्वायर्ड टू स्टार्ट प्रोडक्शन. इन लोगों के अंदर क्या होता है, पूरे साल भर कुछ न कुछ उसमें उनको मेंटेन करने के लिए कुछ न कुछ उस पर इन्वेस्टमेंट होता रहता है कि वो प्रॉपरली वर्कआउट करता है. इसलिए क्या होता है कि उसमें हमें मेंटेन करने के लिए उस पर कुछ न कुछ इन्वेस्टमेंट करना ही पड़ता है. उसे रेगुलर सर्विस देनी पड़ती है, जो भी ऑयलिंग वगैरह करना पड़ता है उसमें कोई ना कोई उसे ठीक करने वाला आता रहता है. सो कि वो अच्छे से वर्क करता रहे इसलिए उसको रेगुलर मेंटेन करना पड़ता है. इट कैन बी ऑल्सो ट्रीटेड इन द सेम वे एज अ फिक्स्ड कंजम्पशन टोल्ड अर्लियर. सिंबोलिकली ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट कैन बी राइट एज रिटन एज ये आई इज इक्वल्स टू I zero, where I is equals to investment, ठीक है, and I zero is equals to autonomous investment is a constant. O, हम लोग O नहीं, zero नहीं, but O autonomous investment which is constant, ये constant रहता है, ठीक है. I O का मतलब, for example let a firm want to produce garments, एक firm है, उसको garments produce करना है, ठीक है. फॉर दिस द मिनिमम रिक्वायरमेंट इज रूम. अब इस चीज के लिए उसको क्या क्या चीजों की जरूरत होगी, रूम की, एक सेविंग मशीन की जरूरत पड़ेगी, सेविंग मशीन की. वॉट एवर द लेवल ऑफ आउटपुट एंड इनकम एक्सपेंडिचर और परचेजिंग अ रूम एंड सेविंग मशीन विल बी टेकन एज अ ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट. अब जो भी ये बेसिक नीड्स है उसकी, ठीक है, अब गारमेंट वगैरह के लिए उसको ये मशीन और एक रूम की जरूरत तो पड़ेगी, ये उसकी बेसिक नीड है. तो कितना भी खर्चा जो भी करना पड़े तो उसको करना पड़ेगा. फॉर दिस ऑटोनॉमियस इन्वेस्टमेंट से दिस अमाउंट इज 20,000, देन ऑटोनॉमियस इन्वेस्टमेंट इज 20,000. तो ये क्या होगा, 20,000 हुआ. तो डायग्राम फॉर ऑटोनॉमियस इन्वेस्टमेंट इज गिवन इन द हॉरिजॉन्टल लाइन एज गिवन बिलो 26.4, ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है. इनकम और यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कितना किया उसने, ये हॉरिजॉन्टल लाइन जो है वो इन्होंने ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट की तरह प्रेजेंट किया हुआ है. टेक इन्वेस्टमेंट ऑन अ वर्टिकल एक्सेस, इन्वेस्टमेंट को क्या किया उन्होंने, वर्टिकल एक्सेस पे लिया. एंड इनकम ऑन अ हॉरिजॉन्टल एक्सेस, इन द डायग्रामेटिक ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट लाइन इज हॉरिजॉन्टल एट द वैल्यू ऑफ 20,000. ये 20,000 के लेवल पे क्या हो गई, हॉरिजॉन्टल हो गई है वैल्यू ऑफ 20,000. दिस मीन्स दैट व्हाटएवर बी द लेवल ऑफ इनकम, example b it 0 or 50,000 or 1 lakh, investment will be always remain 20,000. ye kitna bhi increase ho to investment ka same hota rahega, theek hai, ye kitna bhi increase hota rahega iska income isme se, but iska ye jo expense hai ye same hi hai, wo yahan tak aage bhi wo same hi rahega, isme koi changes nahi hote. On the other hand, induced investment is a part of investment by the firm which is influenced by the level of income and profit motive. ये इंक्रीज डिक्रीज होता रहता है. ऑन द अदर हैंड इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट इज अ पार्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट, ये पार्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट है बाय द फर्म व्हिच इज इन्फ्लुएंस्ड बाय द लेवल ऑफ इनकम. ये किससे इन्फ्लुएंस होता है, लेवल ऑफ इनकम से एंड प्रॉफिट मोटिव. ये प्रॉफिट मोटिव से इंक्रीज डिक्रीज होता है. इट मे सो हैपन दैट व्हेन इनकम ऑफ द फर्म इंक्रीजेस, जब भी इनकम इंक्रीज होती है फर्म की, द फर्म गेट्स एनकरेजमेंट टू द इंक्रीज इन द बिजनेस. तो इंक्रीजमेंट मिलेगा कि बिजनेस में वो इंक्रीज करे एक्टिविटी एंड अकॉर्डिंगली इन्वेस्टमेंट मोर इन द कैपिटल स्टॉक, और इन्वेस्ट क्या करेंगे, ज्यादा करेंगे इन द कैपिटल स्टॉक आल्सो. हेंस इट इज कॉल्ड द इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट. इसलिए हम लोग इसको क्या बोलेंगे, इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट बोलेंगे. सो दिस इज व्हाट वी लर्न, नेचर ऑफ इन्वेस्टमेंट. इन्वेस्टमेंट 26.5 चैप्टर नंबर 27 थियरी ऑफ इनकम डिटरमिनेशन.
चैप्टर नंबर 27 थियरी ऑफ इनकम डिटरमिनेशन लेट्स स्टार्ट विद द चैप्टर इनकम इकोनॉमी मस्ट प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेज एंड जनरेट इनकम फॉर द सिटीजन फॉर दिस इट मस्ट प्रोवाइड एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज एंड दिस कंसेप्ट इट इज इंपॉर्टेंट टू आस्क द क्वेश्चन हाउ मच आउटपुट शुड बी प्रोड्यूस इन द इकोनॉमी ठीक है ये हमारा एक बेसिक नॉर्मल थिंकिंग हमें आता है हम लोग ये नॉर्मल चीज सोचते हैं दैट इकोनॉमी मस्ट प्रोड्यूस गुड्स एंड सर्विसेज इकोनॉमी को क्या करना है गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करना है सर्विसेज टू जनरेट इनकम इनकम जनरेट करने के लिए राइट अगर ये चीजें अगर चीजें ही नहीं होगी सर्विसेज ही नहीं होगी तो इनकम फ्लो नहीं बना रहेगा राइट इनकम का लेन देन नहीं होगा सो क्या होगा इनकम जनरेट नहीं होगी फॉर इट्स सिटीजन For this, it must provide employment opportunities. इसके लिए क्या जरूरत है? So employment opportunities होना ज़्यादा जरूरत है. In this context, it is important to ask the question, how much output should be produced in the economy, right? How much output? कितना output produce होना चाहिए economy में? This question will be arise. What should be the level of income and employment? John Maynard Keynes, a famous economist who pioneered the study of microeconomics in the 1930s, has propounded a simple theory of income and employment to answer this question. उन्होंने एक simple theory दी है. Let's see what is the theory. Model of simple economy. Like see 27.1. When we talk about the determination of income, employment in the economy, the first step. Is to define the aggregate demand of the function. इसका first step क्या होगा? Aggregate demand of the functions of the economy जा रहे हो? Here we assume that the economy is operating in the short term. हम लोग क्या assume करेंगे? Short term में assume करते हैं. 27.1.1 the concept of aggregate demands. Aggregate demands of the economy is defined as the total demand for the goods and services at the given price level. Price are the given or a fixed because in the short run period price of the goods and services do not change. Short run period में क्या होता है? Price of the goods and services क्या होता है? वो change नहीं होते हैं. ज़्यादातर ये चीज़ें हमें देखने मिलती है, वो change नहीं होते हैं. A measure of aggregate demand is aggregate expenditure incurred by the different consuming sectors of the economy on consumption of goods and services at a prevailing price. लेवल जो भी मार्केट में प्रिवलिंग प्राइस होगी उसी के बेसिस पे चल रहा होता है ठीक है नाउ द क्वेश्चन अराइज हु आर द कंज्यूमिंग सेक्टर्स इन द इकोनॉमी ठीक है कौन से सेक्टर्स हैं जो कंज्यूम कर रहे हैं इन द इकोनॉमी इट मस्ट बी नोटेड दैट द इकोनॉमी टोटल प्रोडक्ट इज यूज्ड फॉर द फाइनल कंजम्पशन इकोनॉमी का जो टोटल प्रोडक्ट है वो किस लिए यूज हो रहा है यूज्ड फॉर द फाइनल कंजम्पशन एज वेल एज फॉर द फर्दर प्रोडक्शन अकॉर्डिंगली वी कैन आइडेंटिफाई द फॉलोइंग कंज्यूमिंग सेक्टर्स Household, firm, government, rest of the world. These are the four points. ये कुछ four points हैं जो consuming sectors हैं, जैसे कि household है, firm है, government है and rest of the world. Aggregate demand consists of demand of goods and services by these sectors taken together. Let's discuss the these components of aggregate demand separately. एक-एक करके जानते हैं. First one is household consumption demand. The household sector of the economy consists of individual and families and non-profit organizations who serve the household. These entities consume final goods and services for the satisfaction of wants. ठीक है, हम लोग raw material directly use नहीं करते, हम लोग क्या करते हैं? Final goods जो होते हैं. उसी को हम लोग परचेस करते हैं फॉर द सेटिस्फेक्शन ऑफ अवर वॉन्ट्स इंडिविजुअल्स एंड फैमिलीज डिमांड बोथ ड्यूरेबल एंड नॉट ड्यूरेबल गुड्स एग्जांपल ऑफ ड्यूरेबल गुड्स आर टीवी रेफ्रिजरेटर वॉशिंग मशीन कार स्कूटर एंड मोटरबाइक फर्नीचर एक्सेट्रा ये कैसे रहेंगे ये सारे के सारे ड्यूरेबल गुड्स हैं ठीक है जो लॉन्ग टर्म के लिए एक बार लिया तो कुछ मोर देन 10 टू 15 इयर्स तक ये चीजें चलती रहती है सीरियल पर्ल्स जैसे कि सीरियल पर्ल्स है वेजिटेबल्स है फ्रूट्स है आर द फूड आइटम्स वेयर क्लोज शूज कॉस्मेटिक्स फ्यूल्स एक्सेट्रा आर द पार्ट ऑफ नॉन फूड आइटम्स ठीक है ऑल दिस गुड्स आर डिमांडेड बाय द हाउसहोल्ड ये सारी जो चीजें हैं ये सारी हाउसहोल्ड डिमांड करती है फॉर द रेगुलर डे टू डे लाइफ इन द रेगुलर डे टू डे लाइफ फॉर द टू सेटिस्फाई देयर वांट्स Non-profit organizations जो होते हैं serving the household sector include charitable trusts, non-profit organizations.
ऑर्गेनाइजेशन, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के जो प्रॉफिट मोटिव से नहीं मार्केट में आते हैं, ठीक है, दे आर जस्ट फॉर सर्विंग टू द हाउसहोल्ड सेक्टर्स विच इंक्लूड्स जैसे कि चैरिटेबल ट्रस्ट जो होते हैं, रिलीजियस फाउंडेशंस जो होते हैं, हु डिमांड गुड्स एंड सर्विसेज टू सर्व द हाउसहोल्ड सेक्टर, वो गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदते भी है सो जस्ट टू सर्व द हाउसहोल्ड सेक्टर, they do not do business to earn profit, वो लोग business नहीं करते हैं to earn profit. For example, a trust of a serve the different abled people demand various goods and goods such as office stationaries, furniture, vehicles, etc. Such consumption is a part of household consumption demand. ठीक है, ये उन्होंने example देके बताया हुआ है. Let's see second one. Producers or firms' investment demand. A firm and or the producers demand goods and services for the further production. The demand for the goods and goods by the firm to produce a product is known as investment. Producers or a firm's investment demand, जिसमें क्या होता है, the firm and or the producer. Firm, वो खुद, or the producer demand the goods and services for the further production. जैसे कि हम लोगों ने एक पहले वाला example देखा था, जिसमें हम लोगों ने milk. अब उसने मिल्क खरीदा, वो कंजप्शन के लिए नहीं खरीदा, कुछ और उसमें से प्रोडक्शन करने के लिए, कोई और नई चीज, नई प्रोडक्ट, नई आइटम बनाने के लिए उसने परचेस किया. गुड्स एंड सर्विसेज फॉर द फर्दर प्रोडक्शन. द डिमांड फॉर द गुड्स बाय द फर्म टू प्रोड्यूस अ प्रोडक्ट इज नॉन एज इन्वेस्टमेंट. उसको भी क्या बोलेंगे, इन्वेस्टमेंट बोलेंगे. फर्म्स डिमांड कैपिटल गुड्स सच एज मशीनरी, इक्विपमेंट्स. दे ऑल्सो डिमांड इंटरमीडिएट गुड्स फॉर द फर्दर प्रोडक्शन. Purchase of wheat flour to produce bread by the bakery unit for the further production. Purchase of wheat flour to produce bread by the bakery unit is an example of intermediate goods. वो क्या करेगा? Wheat flour खरीदेगा. अब wheat flour खरीदा, उसने खुद के consumption के लिए नहीं करेगा. उसने क्या कि उसमें से वो क्या बनाएगा? Bread बनाएगा. फिर उसको वो बेचेगा. तो this is known as intermediate goods or secondary inputs. Water, electricity, raw material, etc. used for the product in one example of intermediate consumption. तो ये दूसरे जो है intermediate consumption है. एक बार उसको use हो गया तो अब उसका और कोई चीज बनाकर use नहीं हो सकता है. Third one is government expenditure. The government constitutes an important sector which purchases goods and services for the benefit of public. अब government जो चीजों को ले रही है, ठीक है, constitute करती है important sector which purchases goods and services. वो जो भी गुड्स एंड सर्विसेज को परचेस कर रहे हैं इज फॉर बेनिफिट्स ऑफ द पब्लिक. सो ऑल द परचेस मेड बाय द गवर्नमेंट आर इंटरमीडिएट परचेस. वो किस क्या बोलेंगे उसको? इंटरमीडिएट परचेस. द गवर्नमेंट प्रोवाइड सर्विसेज सच एज लॉ एंड ऑर्डर्स, डिफेंस, एजुकेशन, हेल्थ एक्सेट्रा. टू प्रोवाइड द सर्विसेज द गवर्नमेंट फंक्शन थ्रू वेरियस मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट्स. तो ये सारी चीजों को फंक्शनिंग करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट सेट किए होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मिनिस्ट्रीज होती हैं कि इतने सारे डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में वो वर्कआउट प्रॉपरली कर पाए. टू मेंटेन दिस ऑफिसर्स द गवर्नमेंट परचेस यूनिफॉर्म्स, व्हीकल्स, स्टेशनरीज, फर्नीचर एक्सेट्रा. इट स्पेंड्स मनी ऑन पेमेंट ऑफ सैलरीज टू इट्स एम्प्लॉय. ठीक है, उनके एम्प्लॉयज को सैलरीज भी प्रोवाइड करेंगे, उधर के इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए वो लोग कुछ ना कुछ चीजें खरीदेंगे, यूनिफॉर्म्स खरीदेंगे, व्हीकल्स देंगे, परचेस करेंगे, स्टेशनरीज परचेस करेंगे, फर्नीचर उनको वैसे चाहिए होगा. इन दिस वे गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कंस्टिट्यूट्स अ साइजेबल पार्ट ऑफ एग्रीगेट डिमांड्स. साइजेबल पार्ट ऑफ एग्रीगेट डिमांड्स परचेस बाय द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. We are living in the era of globalization. हम लोग कहाँ रह रहे हैं? Globalization, where in countries are linked to each other through trade and transport. Trade and transport से सारी countries एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई है. Linked to each other. A country which has got economic relation with other country is called an open economy. एक country जिसका दूसरी country के साथ ये लेन-देन चलता रहता है, trade and transport चलता है, तो वैसे कंट्री को हम लोग बोलेंगे वो ओपन इकोनॉमी है. इन एन ओपन इकोनॉमी द फॉरेन कंट्रीज विच हैव इकोनॉमिक रिलेशंस विद द डोमेस्टिक कंट्रीज कंस्टिट्यूट द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. द वे द हाउसहोल्ड ऑफ द डोमेस्टिक कंट्री डिमांड गुड्स एंड सर्विसेज इनसाइड द कंट्री. ठीक है, इन द सेम वे द फॉरेनर्स आल्सो परचेस गुड्स एंड सर्विसेज फ्रॉम द कंट्री फ्रॉम आउटसाइड. हम लोग जैसे परचेस करते हैं वैसे फॉरेनर्स भी परचेस करते हैं दूसरी कंट्रीज के पास से. दिस इज कॉल्ड इंपोर्ट ऑफ द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड और एक्सपोर्ट ऑफ द डोमेस्टिक कंट्री.
However, since the household firm and government of domestic import, sorry, domestic country also purchase goods and services from abroad, which are called imports. Domestic countries जो है क्या करते हैं, परचेस करते हैं गुड्स एंड सर्विसेज फ्रॉम कहां से, अब्रॉड से, तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, कॉल इंपोर्ट फ्रॉम रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. नेट एक्सपोर्ट इज कैलकुलेटेड बाय डिडक्टिंग द इंपोर्ट ऑफ डोमेस्टिक कंट्री फ्रॉम द अब्रॉड फ्रॉम इट्स एक्सपोर्ट टू द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड. जो उसने एक्सपोर्ट किया हो उसमें से, एक्सपोर्ट मिनिमाइज माइनस इंपोर्ट आर कॉल्ड नेट एक्सपोर्ट. एक्सपोर्ट जितना किया हो उसमें से हम लोग माइनस करेंगे क्या, इंपोर्ट, तो क्या निकलेगा उसका, नेट एक्सपोर्ट. Net export is a measure of demand for the goods and services by the rest of the world in this domestic country. Now we can write the aggregate demand is the sum of the demands by the household, firms and government and rest of the world. Let us express household demand as a consumption. इसको हम लोग consumption के द्वारा express करते हैं, ठीक है? Firms demand as an investment, government's demand as a government purchase and demand for the rest of the world as a net exports. Then we can say that aggregate demand is the sum of the consumption, investment, government purchase and net export. Sum of the consumption, investment, government purchase and net export. We can also write this systematically. इस तरीके से इसको systematically लिखा जाता है. AD is equal to C plus 1 plus G plus NX. अब AD क्या है, aggregate demand, C consumption, I investment, G for government purchase and NX is equal to net export. NX is equal to X minus M, where X is equal to export and M is equal to imports. AD is called aggregate expenditure in the economy.